व्हाट्स अप गाइस, मैं हूँ आकाश और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में जिसका नाम है Acash ब्लॉग। तो भाई अभी हम लोग जा रहे हैं भगवती, क्योंकि अभी बहुत अच्छी बारिश हुई है। तो सोचा क्यों ना इस बारिश में एक राउंड तो भाई बनता ही है। तो इसलिए अभी हम दोनों निकल पड़े, मैं और मेरा भाई, यानी कि हमारा बलि का बकरा। तो भाई लोग चलो चलते हैं भगवती फोर्ट के लिए, क्योंकि भाई जो एटमॉस्फेयर हुआ है ना वो बहुत सही हुआ है, बहुत ज़्यादा सही हुआ है। तो लेट्स गो यार। एक तो फ़ोन पे बात कर रहा है और भाई मतलब पूरा स्टाइल से ओवरटेक कर रहा है। कहाँ से आ जाते हैं क्या मतलब। तो भाई ये देखो यार, बहुत सही लग रहा है। इसको डिफाइन नहीं कर सकते यार वर्ड्स में, इतना सेक्सी नेचर है यार। अरे भाई ये कौन सा सीन है, यहाँ पे बारिश ही नहीं हुई। तो देखो पूरा रास्ता साफ है। अरे वाह, यहाँ पे बारिश ही नहीं हुई है। तो दोस्तों वहाँ पे पांडा समुद्र, हम जाएंगे कभी। और ये स्पीड बोतल देखो यार। यहाँ पे बारिश हुई है, वाह भाई। एक सीन ही नहीं समझ में आ रहा है। तो नहीं, हमें तो एटमॉस्फेयर से मतलब है, और भाई एटमॉस्फेयर तो भाई सेक्सी है। बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल रोड है। थोड़ा फोन रखो यार, ऐसे रोड पे आप फोन से बात कर रहे हो। यहाँ पर भी फ़ोन दोस्तों इतना इम्पोर्टेंट है, लाइफ से भी बढ़कर फ़ोन इम्पोर्टेंट है। वो एक कॉल इम्पोर्टेंट है। क्यों लोग ये बात समझते नहीं हैं। एक तो अभी बारिश हुई है, यानी कि रास्ते गीले हैं और यहाँ पे स्लिप होने के भी चांसेस है, और फिर भी आपको वो कॉल इम्पोर्टेंट है। क्योंकि अगर भाई मैं ऐसा नहीं कह रहा कि कॉल इम्पोर्टेंट नहीं है, चलो मानता हूँ कॉल इम्पोर्टेंट है, तो भाई रोक लो, 2 मिनट रोक के बात कर लो और उसके बाद फिर से ड्राइविंग शुरू करना। ये कौन सी स्टाइल है। तो भाई हम आ चुके हैं भगवती फोर्ट पर। भाई बहुत सही फोर्ट है ये।
अगर आपको ये फोर्ट देखना है तो मैंने इसका व्लॉग भी किया हुआ है, तो आप वो भी जाके देख लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो भाई यहीं पे हम रुकते हैं। अभी हम पहुंच चुके हैं मेरे घर, तो ये ब्लॉग करते हैं हम यहाँ पे ही एंड। आपको ये ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, शेयर करना, एक लाइक तो बनता है यार हर एक की तरफ से। और मैं आपसे मिलता हूँ हमारी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन स्टे सेफ, स्टे कूल, बाय।